यह नकली किन्नर सब असली किन्नर के घर पर आ जाती है मांगने के लिए। तो फिर असली किन्नर बोलती है, हाय हाय बजाना नहीं आता क्या? तो ये बोलती है, लगता है हम लोग गलत घर में आ गए हैं। तभी असली किन्नर इसे घिंच लेती है और बोलती है, कहाँ जा रही है? पिछले 10 साल से मैं यहाँ काम कर रही हूँ, पहले मैंने तुम्हें कभी नहीं देखा। तो फिर ये बोलती है, अरे दीदी मैंने तुम्हारी ही मंडली में काम करती हूँ। तो ये बोलती है, मंडली की सरदार तो मैं ही हूँ और मैंने तो तुम्हें ज्वाइन नहीं किया, कहाँ से आई हो तुम लोग? तो फिर ये सब कुछ नहीं बोलती है। तभी यहाँ पर एक लड़की आकर बोलती है, ये लोग असली किन्नर होंगे तभी तो बता पाएंगे, क्योंकि ये लोग किन्नर ही नहीं है। तो ये बोलती है, अरे दीदी आप कैसी बातें कर रही हो, हम लोग असली किन्नर है। तो असली किन्नर बोलती है, अभी पता चलेगा असली किन्नर है या नकली, और बाल निकाल कर जान जाती है। तो फिर ये लड़की बोलती है, तुम्हारे वजह से असली किन्नरों का भी नाम खराब हो रहा है, लेकिन अब इसके साथ कुछ ऐसा किया जिसे देखने से पहले प्लीज वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में जय श्री राम लिख दीजिए। तो फिर इसे पुलिस के हवाले कर देती है।